आज बात करेंगे पबजी गेम्स के बारे में, क्योंकि ये गेम इतना फेमस हो चुका है कि बच्चे बच्चे के ज़बान पे इस गेम का नाम है और खेलना इस गेम को सब चाहते हैं। किसी के पास महंगे पीसी हैं, किसी के पास महंगे फ़ोन्स हैं, पर जो बजट सेगमेंट में लोग हैं, मतलब जिनका बजट ज़्यादा नहीं रहता है या जिनके पास ज़्यादा पैसे नहीं हैं या ज़्यादा इन्वेस्ट भी नहीं करना चाहते, अगर उनके पास है भी, चाहते हैं कि लो बजट में कम से कम प्राइस में उनको ये गेम खेलने को मिले या और भी इससे बेटर गेम खेल पाएँ एक अच्छे फ्रेम रेट में, तो ये वीडियो आप ज़रूर देखें। क्योंकि इस वीडियो में मैंने एक पीसी बनाया है जो बिल्कुल आपके बजट में है। जी हाँ, ये पीसी सिर्फ और सिर्फ 10,000 यानी कि सिर्फ 10,000 रुपये में आप एक पबजी खेलने वाले पीसी गेम्स को तैयार कर सकते हैं। और इसमें जो कंपोनेंट यानी कि इसमें जो हार्डवेयर मैंने इस्तेमाल किया है वो सारा ऑफलाइन मार्केट से सेकेंड हैंड परचेज़ किया है। तो चलिए एक बार देख लेते हैं और आपको बताता हूँ कि इसमें कौन कौन से प्रोडक्ट आपको जो हैं इस्तेमाल करने हैं। ये कोई क्वाड कोर वाला CPU नहीं है, ना ही आपका जो एंट्री लेवल के जो प्रोसेसर्स होते हैं जो लोग आपको रिकमेंड करते हैं, अब तक आपने जो यूट्यूब में देखा है, ये वो वाला प्रोसेसर भी नहीं है। इसमें वो कंपोनेंट भी नहीं है। जितना बेटर हो सकता है, जितने अच्छे से अच्छे कंपोनेंट हो सकते हैं, वो मैंने इसमें लेने की कोशिश करी है उस प्राइस के अंदर। तो सबसे पहले मैं आपको दिखाऊंगा कि मैंने जो इसमें प्रोसेसर इस्तेमाल किया है वो है Core i5 प्रोसेसर, जो एक थर्ड जनरेशन का प्रोसेसर है जिसका मॉडल है Core i5 3330, जो 3.0 गीगाहर्ट्ज़ पे बेस है। इसके अलावा मैंने जो मदरबोर्ड इसमें इस्तेमाल किया है वो है आपका इसमें गीगाबाइट का H61, जो सपोर्ट करता है थर्ड जनरेशन तक के Core i3, Core i5 और Core i7 के प्रोसेसर्स को। फिलहाल मैंने i5 लिया है तो इसमें i5 प्रोसेसर हमारा बढ़िया चलेगा जो थर्ड जनरेशन का है। सेकेंड थिंग हमने जो ली है वो हमने लिया है ग्राफिक कार्ड। ये एक एंट्री लेवल का ग्राफिक कार्ड है जिसका मॉडल है, ये शायद जोटेक का है, NVIDIA GT 210, और ये 2 GB का आता है कार्ड DDR3 मेमोरी के साथ में। ये गेम्स को काफ़ी स्मूथ रन कर सकता है। 1 GB मैंने इसलिए नहीं लिया क्योंकि 1 GB और 2 GB के प्राइस में ज़्यादा डिफरेंस नहीं था दोस्तों, तो मैंने 2 GB को ज़्यादा प्रेफर किया कि मेमोरी भी मेरे को अच्छी मिल जाएगी इसमें, और ये थोड़ा सा उससे ऊपर का मॉडल है और प्राइस में भी है। उसके बाद मैंने जो रैम इस्तेमाल करी है वो है इसमें 4 GB की एक नॉर्मल रैम है जो कि 1600 मेगाहर्ट्ज़ में मिलती है आपको। फिर उसके बाद मैंने स्टोरेज सेलेक्ट करी। स्टोरेज के लिए मैंने जो है एक WD की वेस्टर्न डिजिटल जो है वो 500 GB इस्तेमाल करी है। ये 500 GB WD की हार्ड ड्राइव है। फिर एक मैंने इंटेल का ओरिजिनल CPU कूलर भी लिया है। ये रहा इंटेल का ओरिजिनल CPU कूलर जो हमारा फ़ैन का काम करेगा। अब जो हमारे पास बचता है वो बचता है हमारे पास एक कैबिनेट और एक SMPS। तो कैबिनेट और SMPS भी मैंने मार्केट से ही ले ली, वो भी मेरे को सेकंड हैंड मिल गई थी एक शॉप पे से। तो ये सारा प्रोडक्ट जो है आपको सेकंड हैंड परचेज़ करना है। ये डिपेंड आप पे करता है कि आप ये प्रोडक्ट अपने नियरेस्ट लोकेशन के हिसाब से जो आपकी कंप्यूटर मार्केट है वहाँ से ले सकते हैं, या आप ऑनलाइन जैसे कि OLX, क्विकर या और भी जैसे अमेज़ॉन का जो रिफर्बिश प्रोडक्ट होता है वो ले सकते हैं, या फिर अली एक्सप्रेस वगैरह हैं। फिलहाल यहाँ पे प्रोडक्ट आपको काफ़ी महंगे मिलने वाले हैं। कोशिश करिए कि ये प्रोडक्ट आप ऑफलाइन ढूंढें, तो ऑफलाइन में प्रोडक्ट आपको ये सस्ता मिल जाएगा। मैंने कौन कौन सा बोर्ड जो है, कौन कौन सा आपका कंपोनेंट मैंने जो इस्तेमाल किया है वो किस प्राइस का है, वो सारा आपको वीडियो के एंड में या डिस्क्रिप्शन पर ज़रूर मिल जाएगा, तो उसको पढ़ लीजिएगा। उसमें दिखा दूंगा आपको कि इसमें से कौन कौन से प्रोडक्ट आपके किस प्राइस के मैंने लिए हुए हैं। फिलहाल टोटल अगर मैं इसको काउंट करूंगा तो ये टोटल मेरा बनता है 10,650 रुपये। तो 10,650 रुपये में मेरा ये जो गेमिंग पीसी है वो पूरा तैयार होता है। तो चलिए एक बार पूरा इस सिस्टम को असेंबल करके देख लेते हैं, और उसके बाद हम पबजी गेम भी खेल के देखेंगे और देखेंगे कि इसमें बेंचमार्क जो है वो कितना हमें मिल रहा है, और पबजी जो गेम है उसमें हमें इसमें परफॉर्मेंस देखने को किस तरह की मिलती है। चलिए, हमारा पीसी तो बनकर तैयार हो गया है और मैंने इसमें ऑपरेटिंग सिस्टम भी इंस्टॉल कर दिया है, और पबजी गेम को भी आप देख सकते हैं यहाँ पे इंस्टॉल हो चुका है। फटाफट से इसका गीक बेंच हम करके देख लेते हैं, और मैं आपको स्कोर भी एक बार दिखा देता हूँ कि ये क्या कंप्लीट करता है। आप कॉन्फ़िगरेशन एक बार चेक कर सकते हैं। ये रहा इंटेल Core i5 3330 CPU 3.0 गीगाहर्ट्ज़ जो कि 4 कोर्स का है। 4 GB का DDR3 रैम है। ग्राफिक कार्ड जो है वो आपका ये रहा GeForce
GT 610। चलिए एक बार CPU का बेंचमार्क जो है वो करके देख लेते हैं और देखते हैं कि ये क्या स्कोर करता है। तो फ्रेंड्स हमारे पास जो है वो स्कोर आ चुके हैं। आप देख सकते हैं कि सिंगल कोर में हमें 2866 और मल्टी कोर में जो है वो 6745 स्कोर मिल रहा है। मैं ये नहीं कहूँगा कि ये बहुत ही अच्छा स्कोर है या बड़ा गजब का स्कोर है, तो आप बहुत अच्छे इसमें गेम्स खेल सकते हो, बहुत हाई फाई गेम्स खेल सकते हो, बट जिस प्राइस में हमने इसे तैयार किया है ये उससे लाख गुना ज़्यादा बेटर है। अभी तक आपने YouTube में इतने सारे वीडियोस देखे होंगे सेकेंड हैंड कंप्यूटर असेंबल करने के लिए, यूज पार्ट असेंबल करने के ऊपर, उसमें से अगर ये बेंचमार्क अगर आपको कहीं मिल जाए तो मुझे तुरंत कमेंट कीजिएगा। फिलहाल जो हमें बेंचमार्क मिल रहा है वो हमारे इस PUBG गेम को खेलने के लिए सफिशिएंट है, बढ़िया चलेगा, स्मूथ चलेगा। चलिए एक बार PUBG गेम को भी हम खेल कर देख लेते हैं और वो कैसा चलता है, कैसा काम करता है वो भी मैं आपको दिखाता हूँ, हमें कैसी परफॉर्मेंस मिलती है। चलिए एक बार कॉन्फ़िगरेशन पहले चेक करा देता हूँ ताकि आपको ये ना लगे कि मैंने आपको दिखाया कुछ और, बनाया कुछ और प्ले कुछ और करके दिखा रहा हूँ। तो ये रही कंप्यूटर की प्रॉपर्टीज़, आप देख सकते हैं। ये इंटेल का कोर i5, ये रहा प्रोसेसर, ये रही मेरी 4 GB की रैम और ग्राफिक कार्ड मैं आपको दिखाता हूँ NVIDIA कंट्रोल पैनल में जाके। इंफॉर्मेशन, तो फ्रेंड्स ये रहा हमारा ग्राफिक कार्ड, आप देख सकते हैं। ये रहा डेडिकेटेड वीडियो मेमोरी 2048 MB DDR3। चलिए बात कर लेते हैं प्राइस के बारे में। ये जो कंपोनेंट मैंने जो परचेज़ किए हैं, जो कि ये यूज़ प्रोडक्ट हैं जो ऑफलाइन मार्केट से मैंने ले रखे हैं, तो ये क्या क्या प्राइस में मुझे लगे हैं और मैंने इन्हें कितना बार्गिंग करके जो है वो शॉपकीपर्स जो है इसे परचेज़ करने की कोशिश करी है। तो बात करें अगर प्रोसेसर की, तो प्रोसेसर जो है वो कोर i5 का 3rd जनरेशन है। ये लगभग 4500 रुपये के आसपास जो है वो मार्केट में आपको मिलता है, लेकिन अगर आप थोड़ी बहुत बार्गिंग करते हैं तो 4200 रुपये के आसपास जो है वो आपको प्रोसेसर मिल जाता है। तकरीबन 4200 रुपये का प्रोसेसर आपको पड़ता है। इसके बाद बारी आती है मदरबोर्ड की। मदरबोर्ड का प्राइस भी जो है वो गीगाबाइट कंपनी का है, आसूस भी ले सकते हैं, MSI भी ले सकते हैं। कोशिश कीजिएगा कि किसी ब्रांड का ही मदरबोर्ड लेने की कोशिश कीजिएगा कि आपको किसी ब्रांड का मदरबोर्ड मिले ताकि आपको परफॉर्मेंस जो है वो अच्छी मिल सके। जैसे कि ब्रांडेड मदरबोर्ड हो गए आसूस कंपनी के, गीगाबाइट कंपनी के या फिर MSI कंपनी के। तो मुझे तो गीगाबाइट कंपनी का मिल गया तो मैंने गीगाबाइट का जो है इसमें ले लिया और ये तकरीबन 2000 रुपये का मदरबोर्ड है। लेकिन अगर आप बार्गिंग करते हो तो तकरीबन आपको 1700 रुपये के आसपास या 1800 रुपये के आसपास जो है ये मदरबोर्ड आपको मिल जाता है। फिर चलते हैं रैम की तरफ। तो रैम जो है वो आपको 1500 रुपये के आसपास मिलती है। 4 GB इस समय जो चल रही है DDR3 पर। वही चीज़ है कि अगर आप बार्गिंग अच्छी कर लेते हैं तो ये भी आपको जो है 1200 रुपये के आसपास मिल सकती है। या फिर कई जगह ऐसा भी है कि ये रैम स्टार्ट ही 1200 रुपये से हो जाती है यूज़ में, तो आपको बार्गिंग करने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। तो 1200 रुपये की 4 GB यूज़ रैम एक नॉर्मल प्राइस है और ये बड़े आसानी से आपको मिल जाएगी। फिर आगे चलते हैं ग्राफिक कार्ड के ऊपर। ग्राफिक कार्ड के साथ भी यही चीज़ थी कि बोले तो मुझे इसके लिए 2000 रुपये गए थे, पर बार्गिंग करते करते हम 1700 रुपये तक पहुँचे और ये ग्राफिक कार्ड 2 GB का मुझे 1700 रुपये का पड़ा। फिर हार्ड डिस्क का प्राइस उन्होंने एक ही बताया था, वो था 1200 रुपीज़ यानी कि 1200 रुपये। उसमें उन्होंने मुझे कुछ प्राइस लेस नहीं किया, तो ये हार्ड ड्राइव जो है वो मुझे पड़ी 1200 रुपये की 500 GB की। फिर जो CPU फ़ैन था वो मैंने 150 रुपीज़ का लिया, 150 रुपये का। ये इंटेल का ओरिजिनल फ़ैन है। याद रखिए कि किसी भी तरह का आपको लोकल ब्रांड का फ़ैन नहीं लेना। अगर कोई आपको रिकमेंड करता है कि आप ये ले लीजिए, आप CPU फ़ैन पुराना लीजिए, कोई मैटर नहीं करता, लेकिन आप ब्रांडेड लीजिए। क्योंकि ब्रांडेड CPU फ़ैन, क्योंकि देखिए सारा जो काम है ना वो आपका CPU फ़ैन का ही है। अगर वो हल्का रहेगा
अगर वो हीट सिंक हल्की रहेगी तो वो प्रोसेसर का जो हीट है वो उसको एब्जॉर्ब नहीं करेगी, उसको ठंडा नहीं करेगी, तो आपको लैग देखने को मिलेगा सिस्टम पे, आपका सिस्टम ओवरहीट रहेगा और उससे फिर कंपोनेंट आपके ख़राब होने के चांसेस भी रहते हैं। तो कोशिश करिए कि CPU फ़ैन आपका ओरिजिनल हो, क्योंकि आजकल डुप्लीकेट CPU फ़ैन भी चल रहे हैं या हल्के भी आ रहे हैं, लोग जॉयब्रानिक के लगा लेते हैं। बेकार है, मत लीजिए, कोई फ़ायदा नहीं है, एकदम पैसे के लिए बर्बादी है, आपको इससे कोई बेनिफिट नहीं मिलेगा। तो कोशिश कीजिए कि आपको एक ब्रांडेड CPU फ़ैन मिल जाए, भले ही चाहे वो एक यूज्ड CPU कूलर क्यों ना हो। फिर कैबिनेट और SMPS जो है वो ली है मैंने आईबॉल की, जो मुझे 500 रुपये की जो है वो यूज़ मिल गई, तकरीबन 1500 से 1700 रुपये के आसपास नहीं आती है। पर मैंने एक शॉपकीपर से बात करी तो उसने मेरे को 500 रुपये में कैबिनेट और SMPS ये दोनों चीज़ें दे दी। ये सारा जो मैं आपको प्राइस बता रहा हूँ ये सारा नेहरू प्लेस मार्केट का है, जो कि दिल्ली में है। अगर आप किसी अदर सिटी से हैं या किसी ऐसी जगह से हैं जहाँ पे ये प्रोडक्ट आपको नहीं मिल पाते हैं, तो आप चाहो तो यहाँ कभी आकर के आप यहाँ से लेके परचेज़ करके जा सकते हैं, तो वो भी आपको पैसे बच जाएंगे। या फिर अगर आपके नियरेस्ट कोई लोकेशन है जहाँ पे आपकी ऐसी मार्केट है जहाँ पे कंप्यूटर प्रोडक्ट आपको जो यूज़ प्रोडक्ट हैं वो मिल जाते हैं, तो ये प्राइस भी आपको वहाँ पे मिल जाएंगे। ज़्यादा से ज़्यादा 100, 200, 300 रुपये का फ़र्क रहता है। अदरवाइज़ सारी सिटीज़ में, चाहे कोई भी सिटीज़ ले लीजिए, सारी सिटीज़ में ये प्राइस आपको यही रेट के आसपास ही मिलेगा, इससे ऊपर नहीं देगा कोई भी, क्योंकि ये यूज़ प्रोडक्ट का यही रेट है। तो अब शुरू कर लेते हैं एक बार PUBG गेम को। मैंने एक बार सेट किया था, बट मैं दोबारा आपके लिए इसको ऑन करके दिखाता हूँ। चलिए सारे टैब में क्लोज़ कर देता हूँ और ये रहा हमारा तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा ना PUBG गेम जो है वो स्टार्ट हो चुका है और साथ ही मैं आपको CPU यूसेज भी दिखा देता हूँ कि ये कितनी रहती है। देख लीजिए, CPU हमारा बिल्कुल भी ओवरहीट नहीं हो रहा और ना ही इसका ज़्यादा यूज़ हो रहा है, बहुत ही कम है। यानी कि आप गेम खेलने के साथ साथ अपने और भी वर्क कर सकते हैं, ये इतना स्मूथ चल रहा है। चलिए एक बार गेम भी शुरू करके देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हमारा ना PUBG गेम जो है वो स्टार्ट हो चुका है और साथ ही मैं आपको CPU यूसेज भी दिखा देता हूँ कि ये कितनी रहती है। देख लीजिए, CPU हमारा बिल्कुल भी ओवरहीट नहीं हो रहा और ना ही इसका ज़्यादा यूज़ हो रहा है, बहुत ही कम है। यानी कि आप गेम खेलने के साथ साथ अपने और भी वर्क कर सकते हैं, ये इतना स्मूथ चल रहा है। चलिए एक बार गेम भी शुरू करके देखते हैं। फ्रेंड्स, हमारा ये PUBG गेम जो है वो ओपन हो चुका है और चलिए इसको फुल स्क्रीन भी एक बार करके देख लेते हैं। ये रहा फुल स्क्रीन और अब हम इसको खेलते हैं बड़े ही आराम से। चलाते हैं PUBG। ये देखिए, आपको किसी भी तरह का कोई लैग आपको नहीं मिलेगा और हमारा मैच जो है वो स्टार्ट होने वाला है कुछ ही देर में। तो जल्दी से इसे हम जो है प्लेन से फेंकते हैं नीचे, फिर गेम भी शुरू करते हैं और एक बार जो है इसे खेल के भी देखते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, किसी भी तरह का कोई फ्रेम लैग नहीं, कुछ भी नहीं, एकदम स्मूथ वर्क, एकदम स्मूथ। सिर्फ 10,000 रुपये में आप ये PC खुद से भी बिल्ड कर सकते हैं, जैसे मैंने किया है। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा आपको ये वीडियो? और अगर अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर भी कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ। और अगर आपको PC असेंबलिंग करने में किसी भी तरह की हेल्प चाहिए हो तो कमेंट में ज़रूर मुझसे पूछ लें, मैं ज़रूर आपको बताऊंगा और समझाऊंगा और ये भी बताऊंगा कि आपको कैसे अपने पैसे बचाने हैं PC असेंबलिंग करने के लिए या कोई अलग टेक प्रोडक्ट खरीदने के लिए जो आप अपने लिए इस्तेमाल करते हैं और आप काफ़ी अच्छे पैसे बचा सकते हैं सिर्फ थोड़ी सी मेहनत करके और थोड़ा सा दिमाग लगा के। तो बने रहिए मेरे साथ और देखते रहिए गेट एंड टेक चैनल को। मैं हूं आपका अनिल।